हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 8i NATS के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लीजिएगा। तो गाइस बिना डिमस कर यह वीडियो स्टार्ट करते, तो आप अपने फोन में देखिए सिंपली करिएगा सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आप आइए देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोल्डर ओपन दिया आता है कीबोर्ड एंड इन्फॉर्मेट वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जी बोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाता है। एंड यहाँ से देखिए आप कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने फ़ोन में इसी तरीके से। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।